जय जगन्नाथ। bahanagar ट्रेन एक्सीडेंट बालेश्वरवासी महनीयता और मानविकता को बहुत उच्चक नहीं जेकोसी आधुनिक सहरवासी को पछरे पकईदेला परी अनुभव होछि। एक्सीडेंट पर सरकार और प्रशासन आसवा पूर्व लोक मानक नहीं हॉस्पिटल रे पहुँचेबा, खाद्य पानी दबा एवं तांको ब्लड प्रोवाइड करने धाड़ी ठिया ही ब्लड दबा ये सब केमती समस्त को भाव विहड़ कर भारत सरकार तरफ ये एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन प्रथम सीबीआई को दबा पर एनआईए को दबा तेणु साइबर अटैक सन्देह सृष्टि कर ऑटोमेशन थिला ताले प्रोग्रामिंग एमती होता है। इफ कंडीशन इज ट्रू देन लाइट इज ग्रीन ट्रैक नो चेंज। साइबर अटैक हेले कौन हो? इफ कंडीशन इज ट्रू लाइट इज ग्रीन ट्रैक चेंज। तेणु लूप लाइन की ट्रेन गला और एक्सीडेंट है जोटा कि भविष्य गोटे थ्रेट है।